الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان المساجد لله صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم آداب کے سلسلے میں ہماری گفتگو چل رہی ہے. آج کے مجلس میں مسجد کے آداب سے متعلق کچھ عرض کیا جائے گا. اسلام میں کلمہ پڑھنے کے بعد، مسلمان ہونے کے بعد سب سے پہلا فریضہ جو عائد ہوتا ہے اور عبادات میں سے جو سب سے اہم عبادت جسے قرار دیا گیا، اور اللہ تبارک و تعالی اور بندے کے درمیان تعلق قائم کرنے کا جو اہم ترین ذریعہ ہے وہ نماز ہے. اور نماز کے لیے مساجد تعمیر کی جاتی ہیں. اس زمین پر یوں تو بہت ساری بلڈنگیں ہیں، کوئی کسی کا دفتر ہے، کوئی کسی کا بنگلہ، کوئی کسی کی کوٹھی ہے تو کوئی کسی کا مکان، مگر تمام مکانات میں سے، تمام تعمیر کی ہوئی عمارتوں میں سے جس عمارت کو بہترین عمارت کہا گیا ہے وہ اللہ کے گھر ہیں، جن کو مساجد کہا جاتا ہے. مسجد چونکہ اللہ کا گھر ہے اس لیے اس کے کچھ آداب بھی ہیں. اگر آداب کا خیال رکھا جائے، لحاظ رکھا جائے، تو انسان بہت کچھ حاصل کر سکتا ہے، کیونکہ ادب پہلا قرینہ ہے. ادب کے ذریعے سے ہی انسان ترقی کی منازل طے کرتا ہے. علماء نے مختلف آداب نقل فرمائے ہیں احادیث مبارکہ سے، ایک خلاصہ اور نچوڑ نکال کر. ان میں سے فرماتی ہیں کہ پہلا ادب تو یہ ہے کہ جب انسان مسجد میں آ جائے، پہلے تو داخل ہونے کے آداب ہیں، وہ پہلے بات ہو چکی ہے کس طریقے سے داخل ہونا ہے دعا پڑھ کر. جب مسجد میں انسان داخل ہو جائے تو وہاں پر اگر کوئی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو یہ آداب میں سے ہے کہ ان کو سلام کہنا. اگر کوئی نہیں تو سلام پھر بھی کہنا ہے، لیکن کیسے؟ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، پھر یہ سلام پڑھ لیا جائے جب کوئی نہیں ہے. اور اگر وہاں پر کچھ افراد تو ہیں لیکن وہ مشغول ہیں، عبادت میں ہیں، کوئی نفل پڑھ رہا ہے، کوئی تلاوت کر رہا ہے، کوئی مراقب ہے، تو ایسی صورت میں پھر سلام نہیں کرنا چاہیے، خاموشی سے جا کر بیٹھ جانا چاہیے. یہ مسجد کے آداب میں سے ایک پہلا ادب ہے. دوسرا ادب یہ ہے کہ اگر وقت ہے تو بیٹھنے سے پہلے دو رکعت نماز نفل ادا کر لی جائیں، بیٹھنے سے پہلے، مثلا عصر سے پہلے، ظہر سے پہلے، عشاء سے پہلے، کیونکہ مغرب سے پہلے نہیں پڑھے جا سکتے نوافل، اور صبح کی نماز، اذان کے بعد نماز سے پہلے دو سنت کے علاوہ نفل نہیں پڑھے جا سکتے. باقی تین اوقات میں یا اس کے علاوہ جب بھی مسجد میں آنا ہو تو بہتر یہ ہے کہ بیٹھنے سے پہلے دو رکعت نماز نفل ادا کر لی جائے. تحیت المسجد، دو تین نیتیں اکٹھی کی جا سکتی ہیں، تحیت الوضو بھی اور تحیت المسجد بھی، دونوں کی نیت کر لیں.
अगर टाइम थोड़ा है, मसलन 5 मिनट हैं और आप 2 रकात तहियतुल मस्जिद पढ़ते हैं तो फिर आपकी सुन्नतें रह जाएंगी, 4 सुन्नतें असर की, इसी तरह जोहर की हैं, तो सुन्नत के चले जाने का ख़तरा है। तो फिर उलमा फरमाती हैं कि 4 रकात सुन्नत की जब नियत करें तो उसमें तहियतुल मस्जिद की नियत भी साथ शामिल कर लें, अल्लाह तबारक व तआला वो सवाब भी अता फरमा देंगे, रास्ते खुले हैं हमारे लिए, तंगी कोई नहीं रखी अल्लाह ताला ने। और अगर वक्त बहुत कम है, मसलन आप आए और जमात खड़े होने में 1 मिनट बाकी रह गया, 1.5 मिनट है, आप 2 रकात नहीं पढ़ सकते, तो फिर बेहतर ये है कि बैठने के बजाय वो मिनट 1.5 मिनट आप खड़े होकर गुजार लें, 1-2 चक्कर लगा सकते हैं आहिस्ता से तस्बीह पढ़ते हुए, अल्लाह के जिक्र में मशगूल होते हुए, कोशिश ये करें कि बैठे नहीं फिर, फिर जमात के साथ ही नमाज में शरीक हो जाएं। तो पहला अदब सलाम करना, दूसरा अदब 2 रकात नमाज पढ़ना, तीसरा मस्जिद का अदब यह है कि मस्जिद के अंदर खरीदो फरोख्त की बातें न की जाएं, कारोबारी बातें, तिजारत की बातें ये मस्जिद के अंदर नहीं होनी चाहिए। और चौथा अदब फरमाते हैं वो ये है कि हथियार जैसे तलवार है, खंजर है, आजकल के ज़माने में पिस्टल है, पिस्तौल है या इस तरह कोई और हथियार है, उसकी नुमाइश मस्जिद में नहीं करनी चाहिए, उसको निकालना नहीं चाहिए, उसको छुपा कर ही रखें, ये मस्जिद के आदाब में से है। और पांचवा अदब मस्जिद का ये है कि अगर कोई चीज़ गुम हो चुकी है तो उसका ऐलान मस्जिद में ना किया जाए, ये भी एक अदब है मस्जिद का, बल्कि इसकी ममानियत फरमाई गई है हदीस शरीफ में, तो इतना भी आता है कि कोई अगर ऐलान करे तो फरमाया उसको जवाब तुमने क्या देना है, छींक आए तो जवाब देना है यरहमकल्ला, अल्लाह ताला की रहमत हो तुम पर, इस तरह बाकी दुआएं हैं, सलाम का जवाब है वालेकुम अस्सलाम, तुम पर सलामती हो, तो वो ऐलान कर रहा है मेरी चीज़ गुम हो गई है, फरमाया कि उस वक्त तुम उसको जवाब दो कि अल्लाह करे कि कभी न मिले, क्योंकि उसने गलत जगह पर ऐलान किया है। तो इसलिए हुक्म ये है, अब हमारे यहाँ जो अजानें दी जाती हैं ना मसाजिद में, हमारी अपनी मस्जिद में भी, चंद दिन पहले भी मैंने कहा था, मैंने कहा तरतीब बदल लें, ये अजान मकरूह है मस्जिद के अंदर, मस्जिद उस जगह को कहते हैं जो सजदागाह है, जहाँ पर नमाज पढ़ी जाती है, उस जगह पे खड़े होकर अजान देना मकरूह है, अजान की जगह अलग होनी चाहिए, क्योंकि पहले ज़माने में चबूतरा होता था बाहर या छत पे खड़े होकर अजान दिया करते थे, और आजकल भी उसके लिए बेहतर ये है कि वो मस्जिद के साथ ही कोई कमरा बना हो, जगह बनी हो, ताकि अंदर दाखिल होकर वो खड़े होकर वो अपना अजान दे, और जब जगह अलहदा हो जाएगी तो फिर उसमें गुमशुदा चीज़ का ऐलान भी हो जाएगा, क्योंकि जगह मस्जिद से हट गई है, अलहदा हो गई है। तो इसलिए ये भी आदाब में से है कि गुमशुदा चीज़ का ऐलान मस्जिद में ना किया जाए। हाँ, किसी को कोई चीज़ मिली है, एक बात और भी अर्ज़ कर दूँ कि आपको घड़ी मिल गई, आपने उठाकर जेब में रख ली कि ऐलान नहीं करना मस्जिद में, ये मतलब नहीं है इसका। जिसकी चीज़ गुम हुई है उसने ऐलान नहीं करना, और जिसको कोई चीज़ मिली है तो वो इमाम साहब से कह सकता है या आजकल लिख कर कहीं पर लगा सकता है कि एक घड़ी हमें मिली है, क्योंकि वो गुमशुदा चीज़ का ऐलान नहीं कर रहा, वो लुकते का ऐलान कर रहा है, यानी मुझे मिला है न कि मुझसे गुम हुआ। तो वो जिससे पूछता रहे, जब उसका मालिक मिल जाए तो उसको वो अपनी चीज़ पहुँचा दे मालिक तक। तो ये भी अदब में से है। छठा फरमाती हैं कि मस्जिद के अंदर, ये मस्जिद के आदाब में से है कि इंसान अपनी आवाज़ को पस्त रखे, आवाज़ मस्जिद में बुलंद नहीं होनी चाहिए, आपस में बात भी करनी है तो आहिस्ता से करनी है, और किसी को बुलाना है तो भी इशारे से, आवाज़ें देकर नहीं, आवाज़ को अपनी को नीचा रखना, आवाज़ को पस्त रखना, ताकि ज़्यादा बुलंद आवाज़ ना हो। और सातवां अदब बयान किया गया कि मस्जिद में दुनियावी बातें नहीं होनी चाहिए, कारोबारी बातें, दुनिया की बातें, तारीख़ के हवाले से हों, एक तो समझाने का अंदाज़ होता है उसमें तारीख़ भी आती है, वाज़ व नसीहत होती है उसमें, तारीख़ के हवाले होते हैं वो अलग है, लेकिन गुफ्तगू करना और उसमें सिर्फ दुनिया की बातें करना, मसलन आज तक ज़्यादातर बात क्या होती है, गैस की लोड शेडिंग है, बिजली नहीं होती है, सारी दुनियावी बातें, कारोबार नहीं है आजकल, कोरोना का मसला बन गया, ये सारी दुनिया की बातें,
तो दुनियावी बातें नहीं होनी चाहिए। हमारे उस्ताद मोहतरम फरमाया करते थे कि जब मस्जिद में बैठकर कोई दुनिया की बातें करते हैं दो अफराद, तो अल्लाह के फरिश्ते फरमाते हैं कि ऐ अल्लाह के प्यारो खामोश हो जाओ, ये बोलने की जगह नहीं है, अदब की जगह है। और फिर भी वो बोलते रहते हैं, खामोश नहीं होते, तो फिर फरिश्ता कहता है कि अल्लाह के बंदो खामोश हो जाओ, और फिर भी वो बोलते रहते हैं खामोश नहीं होते, तो फिर फरिश्ता बड़े सख्त जुमला कहता है, वो कहता है ऐ अल्लाह के दुश्मनों खामोश हो जाओ। तो बहुत बड़ी बात है जब फरिश्ता किसी को अल्लाह का दुश्मन कह दे। तो इसलिए मसाजिद के आदाब का लिहाज रखते हुए अपनी आवाज़ को भी पस्त रखना चाहिए और आवाज़ को बुलंद भी नहीं करना चाहिए। और साथ ही आठवां अदब बयान करते हैं कि आपस में यानी किसी के साथ झगड़ा नहीं करना चाहिए। जगह के मामले में हो, ये मेरी जगह है, वो कहते तुम्हारी ये जगह नहीं वो जगह है, मैंने रुमाल रखा था आपने कब्ज़ा कर रखा था, ये मेरी जगह है, इस बात पे झगड़ा करना या किसी और मस्जिद पे झगड़ा करना, तो झगड़ा नहीं होना चाहिए। मस्जिद के आदाब का ख्याल रखते हुए सुकून से रहा जाए। और नवा अदब ये बयान फरमाती है कि ऐसी जगह पर न बैठे जहाँ बैठने से तंगी पैदा हो। मसलन सफ़, हुक्म तो ये है कि जब आप आएँ तो सफ़ में बैठें, और जब सफ़ में बैठेंगे, एक आदमी बाद में आया तो आप सफ़ में लोग बैठे हैं, करीब करीब बैठे हैं, एक जगह थोड़ी सी जगह पड़ी है लेकिन बंदा नहीं बैठ सकता वहाँ पर, बंदे की जगह नहीं है, लेकिन एक आदमी ज़बरदस्ती वहाँ पर घुसता है तंगी पैदा करने के लिए, तो इससे मना किया गया। जगह अगर पूरी खुली जगह है तो अंदर बैठ जाओ, जगह नहीं है पीछे बैठ जाओ। और फरमाती हैं कि दसवां अदब यह है कि अगर कोई नमाजी नमाज अदा कर रहा है तो उसके सामने से ना गुजरे, उसका लिहाज रखें। सऊदीया में तो पकड़ लेते हैं, एक मरतबा हम बैठे हुए थे मस्जिद में मगरब की नमाज के बाद, एक बुज़ुर्ग नफल पढ़ रहे थे, तो वहाँ पर हमारे लोग गुजरते हैं क्योंकि वो हरम में देखते हैं ना, बैतुल्ला में, काबा में, वहाँ पर तो तवाफ़ की गुंजाइश है, वो तो रुक नहीं सकता तवाफ़, तो कोई नमाज भी पढ़ रहा है तो तवाफ़ करने वाले अब तवाफ़ तो नहीं रुकता, वो तो गुजरते रहते हैं तवाफ़ में, ये समझते हैं यहाँ पर बाहर के सामने गुजरना है। तो एक पाकिस्तानी जवान था, बड़ा मजबूत, वो गुजर रहा था, लेकिन जो पढ़ रहा था नमाज ना, वो भी माशाल्लाह काफ़ी मजबूत बंदा था, बड़ी उम्र का था, वो होगा कोई 65-70 साल उसकी उम्र होगी, सफ़ेद रेश था, इतने इतने उसके हाथ थे, और वो जूही नौजवान सामने बैठा था, तशहुद में अत्तहियात में बैठा, उसी वक्त सजदे से उठा, वो जवान सामने से गुजरने लगा, उसकी पिंडली से पकड़ लिया, ऐसे काबू कर लिया। मैंने अंदाज़ा लगा लिया कि जवान का खून जाम हो गया, उसने बड़ी कोशिश की अपनी टांग छुड़ाने की, नहीं छुड़ा सका, ये पकड़ के बैठा है, पढ़ रहा है, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, बड़े आराम से पढ़ रहा है, उसे पकड़े हुए, अब वो बेचारा फंसा हुआ है, बड़ी कोशिश कर रहा था, पीछे साथी भी उसे कहता था निकल आओ, कहते छोड़े तो निकलो, फंस गया हूँ। उसने सलाम फेरा, सलाम फेरने के बाद उसने छोड़ दिया, कहा कुछ नहीं, यकीन करें वहाँ गया, दो चार कदम जाकर बैठ गया, अपनी टांग को देखने लगा कि क्या हुआ है मेरी टांग को, शल हो गई थी टांग उसे, तो वो पकड़ लेती हैं। लेकिन हमारे यहाँ पकड़ना नहीं चाहिए, हमारे यहाँ तो रिवाज कुछ और है, क्योंकि वहाँ एक और तरीका भी है कि जो नमाज पे क़याम की हालत में हो ना, तो फिर सामने से कोई गुजरने लगे तो हाथ ऐसे लंबा करती हैं, हाथ लंबा करती हैं ताकि अगले को पता चल जाए कि मैं नमाज़ पढ़ रहा हूँ, आगे ना हो। तो सऊदीया से यहाँ छुट्टी पे हमारा एक आया हुआ था, वो मस्जिद में नमाज़ पढ़ रहा था, यहाँ शहर की मस्जिद में, तो एक बंदा सामने से गुजरने लगा, उसने हाथ ऐसे किया, उसने हाथ देखा ना, उसने गौर से बंदे को देखा, आग पकड़ लिया, अच्छा कब तशरीफ लाए आप, पकड़ लिया उसे, हाथ मिलाने लगा, वो बड़ा कोशिश करता रहा, आखिर नमाज तोड़नी पड़ी उसे। तो यहाँ पर मसाइल और बनती हैं फिर, तो इसलिए एहतियात करनी चाहिए। तो नमाजी के आगे से गुजरने में एहतियात करनी चाहिए। हाँ, इतनी बात ज़रूर है कि सहन का हुक्म अलग है, बरामदे का अलग और कमरे का अलग। अगर कोई बरामदे में नमाज़ पढ़ रहा है तो आप कमरे में निकल सकते हैं, गुजर सकते हैं, इसी तरह कोई सहन में पढ़ रहा है तो आप बरामदे में गुजर सकते हैं, ये आप कर सकते हैं। लेकिन नमाजी के आगे से सहन में पढ़ रहा है तो सहन में उसके आगे से गुजरना, ये नहीं। बरामदे में कोई नमाज पर खड़ा है तो आप बरामदे में उसके आगे से गुजरें, ये भी नहीं। तो उसमें बड़ी एहतियात की ज़रूरत है। और मस्जिद के आदाब में से ये भी लिखा है उन्होंने कि नमाजी के आगे से नहीं गुजरना।
और साथ वो ये भी फरमाते हैं कि 11वां अदब ये है मस्जिद का कि इंसान जब मस्जिद में आ जाए तो सुकून और अदब से बैठे, वो अपने कपड़ों और अपने जिस्म के साथ भी ना खेले। कोई कपड़ों को देख रहा होता है, कोई दाढ़ी से खेल रहा होता है, बालों से, कोई मूंछों पे हाथ मार रहा होता है, इसकी ममानियत है, मस्जिद के आदाब के ख़िलाफ़ है। पुरसकून होकर बैठे, ये आदाब हैं, लेकिन है उनके लिए जो नमाज से पहले मस्जिद में आ जाएं, तो जो आते ही उस वक्त हैं दौड़ दौड़ कर जब रकात हो जाती है तो बड़ी मुश्किल से शामिल होते हैं और फिर दीन सलाम फिरते भाग जाते हैं। ये जो मस्जिद में कुछ देर बैठने वाले हों उनके लिए है, और जो नमाज के इंतज़ार में बैठे रहते हैं उनके फ़ज़ाइल बहुत हैं। हदीस शरीफ में आता है कि जब कोई नमाज के इंतज़ार में बावजू होकर मस्जिद में अदब से बैठा होता है तो फरमाया कि फरिश्ते उसके लिए दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मग़फिर लहू वरहमहू वतुब अलैह, तीन दुआएं देता है फरिश्ता। कितनी बड़ी दुआ है, अल्लाहुम्मग़फिर लहू, अल्लाह इसकी मग़फ़रत फरमा, वरहमहू, अल्लाह इस पर रहम फरमा, वतुब अलैह, अल्लाह इसकी तौबा कबूल फरमा, तीन दुआएं देता है फरिश्ता। और आप खुद भी यही दुआ कर लिया करें, अल्लाहुम्मग़फिर ली वरहमनी वतुब अलैया, आप भी ये दुआ कर लिया करें। तो मस्जिद के आदाब में से है कि अपने जिस्म के साथ न खेले, अपने कपड़ों के साथ न खेले, पुरसकून रहे और अल्लाह की तरफ मुतवज्जे रहे, ध्यान अल्लाह की तरफ रहे, ज़बान ज़िक्र में रहे और दिल भी गाफिल न रहे बल्कि अल्लाह की याद में डूबा हुआ हो। और इसके साथ 12वां अदब बयान फरमाती हैं कि मस्जिद में बैठकर उंगलियां चटखाना, जिस तरह आमतौर पर चटखाई जाती हैं, ये भी अदब के ख़िलाफ़ है। मस्जिद के अंदर उंगलियां भी नहीं चटखानी चाहिए। और फरमाती हैं कि मस्जिद के अंदर नाक साफ़ करना, थूकना, ये भी आदाब के ख़िलाफ़ है। यानी निजासत से इंसान दूर रहे, हर किस्म की गंदगी से जिसको इंसान आम तौर पर नापसंद करता है उस चीज़ से अपने आप को बचाए रखे और उस चीज़ से दूर रहे। और 13वां अदब ये है कि इंसान जब मस्जिद में आए तो छोटे बच्चों को जो ना समझ हो और मजनून को अपने साथ न लाए, क्योंकि उनके आने से मस्जिद में उसकी अपनी नमाज में भी और दूसरों की नमाजों के अंदर भी खलल पैदा हो सकता है, इसलिए फरमाया कि उनको अपने साथ न लाए। और आखिरी अदब फरमाया कि वहाँ पर जिक्र की कसरत रखे, मस्जिद के अंदर कसरत से अल्लाह का जिक्र करता है, जो भी पढ़े सुबहानअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, या इकट्ठा मिलाकर पढ़े तीसरा कलमा, चौथा कलमा पढ़े, दुरूद शरीफ पढ़े, इस्तग़फ़ार पढ़े, तिलावत करे, कोई भी जिक्र हो तो मस्जिद के अंदर कसरत से जिक्र करे, क्योंकि यहाँ पर फरिश्तों का नुज़ूल भी होता है और रहमतों का नुज़ूल भी होता है। और ये मस्जिद ऐसी जगह है कि जिन लोगों का दिल मस्जिद के साथ लगा रहता है उनको मकाम और मर्तबा क्या मिलता है। हदीस शरीफ में आता है कि क़यामत का जब दिन होगा, मैदान हशर बपा होगा, तो फरमाया कि उस वक्त ज़मीन एक चटियल मैदान की सूरत में होगी, बिल्कुल साफ, जिसमें ऊंच नीच नहीं होगी, कोई टीला नहीं होगा, कोई पहाड़ नहीं होगा, नशेब व फराज नहीं होगा, कोई खाई नहीं होगी, कोई गहराई नहीं होगी, वहाँ पर कोई दरिया नहीं होगा, कोई नहर नहीं होगी, कोई समंदर नहीं होगा, वहाँ पर कुछ नहीं होगा, वहाँ पर साफ सुथरा मैदान होगा, चटियल मैदान। और फरमाया कि सूरज सरों पे होगा और ज़मीन तांबे की तरह तप रही होगी, कोई साया नहीं होगा वहाँ पर, लोग साए की तलाश में होंगे मगर वहाँ पर साया नहीं मिलेगा किसी को, कोई साया नहीं होगा, एक साया होगा और वो अल्लाह के अर्श का साया होगा, उसके अलावा कोई साया नहीं होगा। तो फरमाया कि अर्श के साए के नीचे सात किस्म के लोग बैठे होंगे, सात किस्म के लोग, और उन सात में से फरमाया कि एक वो शख्स होगा जिसका दिल मस्जिद के साथ अटका हुआ था, जो दुनिया में मस्जिद के साथ जिसका दिल अटका हुआ था वो बंदा अर्श के साए के नीचे बैठा होगा। यानी कि जब भी वो ख्याल आए मस्जिद, कभी अजान के लिए आ रहा है तो कभी मस्जिद की सफाई का उसको ख्याल है, और कभी उसको जो है मस्जिद की दूसरी ज़रूरियात का ख्याल है, कभी वो मस्जिद की तरफ आ रहा है देखने के लिए आ रहा है, यानी हर वक्त उसको ध्यान मस्जिद का है, जहाँ भी होता है दिल मस्जिद की तरफ है, वक्त पे अजान देना, वक्त पे मस्जिद में आना, मस्जिद की सफाई का ख्याल रखना, ज़रूरियात का ख्याल रखना, तो उसका दिल मस्जिद के साथ अटका हुआ है।
तो फरमाया कि ये वो शख्स है कि क़यामत के दिन जब कोई साया नहीं होगा अर्श के साए के अलावा, ये अर्श के साए के नीचे तख्त पर बैठा होगा। और मस्जिद के साथ ताल्लुक रखने वालों का मकाम ये है, हदीस शरीफ में आता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर अकदस में एक औरत थी सियाफाम काले रंग की, वो मस्जिद की सफाई करने आया करती थी, मस्जिद की सफाई किया करती थी। और उस जमाने में आजकल की मसाजिद तो नहीं थी, आजकल तो टाइलें लगी हुई हैं, पत्थर लगा होता है, फर्श लगे होते हैं, साफ सुथरी होती है, वहाँ तो मिट्टी की थी और छत खजूर के पत्तों की थी। साहब इकराम कहते हैं जब बारिश आती थी तो बारिश का पानी ऊपर से टपकता था, अगर रात को बारिश आ जाती तो सुबह के वक्त हमारा सजदा कीचड़ में होता था, मिट्टी लग जाती थी माथों पर, पेशानी पर, जमीन पर कीचड़ लग जाता था, कच्ची छत, कच्ची जमीन, कच्ची मस्जिद। तो वो सफाई करने आया करती थी। तो एक मरतबा ऐसा हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो आपने सहाबा इकराम से पूछा कि आज मैंने वो सफाई करने वाली खातून को नहीं देखा, वो नजर नहीं आ रही, कहाँ गई? सहाबा इकराम ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो तो कल फोत हो गई है, उसकी वफात हो गई, और हमने तो समझा आम सी खातून है, रात के वक्त हमने जनाजा पड़ा, दफन कर दिया, हमने आपको इत्तला नहीं दी। वो तो ये समझे ना कोई नामवर सहाबी तो है नहीं, न किसी बड़े कबीले का कोई सरदार है और न कोई शख्सियत है, न सहाबा इकराम में कोई ऐसा मकाम रखता है जिस तरह दूसरे सहाबा हैं, तलहा हैं, ज़ुबैर हैं, हज़रत उस्मान हैं, अबू बकर सिद्दीक़ हैं, फारूक आज़म मकाम वाले हैं, हज़रत उबादा हैं, हज़रत बरा हैं, बड़े सहाबा हैं। तो ये तो एक खातून है, और उसके बारे में ये भी आता है कि शायद वह बांदी थी, लौंडी थी किसी की, और सियाफाम थी, गरीब औरत थी, जिसके ये भी पता नहीं था किस खानदान से ताल्लुक है, कोई इसकी कौमियत क्या है, कोई जानता ही नहीं था। तो इसलिए उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला नहीं दी। तो अर्ज करने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो एक आम सी मुसलमान खातून थी, तो हमने आपको जगाना, आपको इत्तला देना मुनासिब नहीं समझा, आपको तकलीफ होगी, हमने बस उसका जनाजा पढ़ा, उसको दफन कर दिया। अल्लाह के नबी ने फरमाया मुझे उसकी कब्र बताओ। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी कब्र पर तशरीफ़ ले गए और दुनिया वालों को दिखाया कि चाहे मकाम कोई भी हो लोगों में उसका, चाहे उसका नसब कैसा हो, चाहे वो किस कबीले और कौम से ताल्लुक़ रखता हो, चाहे वो किस रंग का हो, लेकिन जिसका मस्जिद के साथ ताल्लुक़ जुड़ा हुआ है तो उसका मकाम ये है कि अल्लाह के रसूल कब्र पर तशरीफ़ लाए और कब्र पर खड़े होकर आपने उसकी नमाज जनाजा पढ़ी। तो मस्जिद के साथ ताल्लुक़ रखना ये मामूली नहीं, मस्जिद से मोहब्बत रखना मामूली बात नहीं, क्योंकि यह दरबार किसका है। तो यहाँ जहाँ पर आदाब का ख्याल रखना चाहिए वहाँ इसके साथ ताल्लुक़ भी मज़बूत रखना चाहिए। हम देखते हैं कई दफातर ऐसे होती हैं, अदालत को देख लें, किसी भी जज के पास अगर आपका जाना हो, अदालत में दाखिला हो, तो वहाँ पर जो ड्यूटी पे खड़े हैं पहले से आपको कह देते हैं मोबाइल ऑफ़ कर दो, अंदर बाद में जाना, जो गए हैं वहाँ पर देखा होगा उन्होंने, मोबाइल ऑफ़ कर दो ताकि अंदर अदालत में घंटी न बजे। कई दफ्तर तो ऐसे होती हैं ऑफिसर्स के कि अगर वहाँ पे आप जाएं तो पहले से ही बाहर बंदे खड़े होते हैं, तलाशी लेते हैं, मोबाइल यहाँ पर जमा करा दो, अंदर ले नहीं जा सकते आप, यहाँ पर जमा करा दो, और फिर वहाँ पे जमा कराकर उसके बाद अंदर जाना पड़ता है, और अंदर भी बड़ा ख्याल रखना होता है, आदाब का ख्याल रखना होता है, खामोश बैठे होती हैं, ज़्यादा बोलते नहीं हैं, ऊंची आवाज़ में बोलते नहीं हैं, साहब जी नाराज़ ना हो जाए, चाहे वो DSP हो, चाहे वो SP हो, चाहे वो SHO हो, डरते हैं लोग उनके दफ्तर में पहुँच कर, आहिस्ता से बात करना, आहिस्ता से बोलना, फ़ोन की घंटी न बजे, आवाज़ पैदा ना हो, खौफ होता है। लेकिन हमने कभी ये नहीं सोचा कि वो तो DSP या SP का दफ्तर था, सारे बादशाहों के दफातर, सारे वज़ीर आज़म और वज़राए आला के दफातर और उनके ऑफिस, तमाम ऑफिसर्स के दफ्तर एक जगह,
और परवरदिगार आलम का दरबार इसका मकाम कुछ और है। हम वहाँ पर तो आदाब का ख्याल रखते हैं, लेकिन अल्लाह के दरबार में आकर हमने कभी आदाब का ख्याल नहीं रखा। तो यहाँ पर भी अदब का ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि अदब पहला करीना है। अगर अदब होगा, हमारा दाखला अदब से होगा, और फिर अंदर पहुँच कर हम अदब से बैठेंगे, आदाब का ख्याल रखेंगे, तो परवरदिगार आलम की रहमतों में से हिस्सा लेकर वापस जाएंगे। और अगर आदाब का ख्याल न रखा तो अल्लाह न करे, अल्लाह न करे ऐसा ना हो कि आकर महरूम न चले जाएं। वो किसी ने कहा था ना कि अफसोस ये नहीं होगा कयामत के दिन कि यहूद व नसारा, मजूस व मुशरिकीन जहन्नम की तरफ जा रहे हैं। वो तो पहले से ही कुफर पे थे, कुफर के रास्ते पे थे। कोई मंदिर से जहन्नम जा रहा है, कोई गिरजे से जहन्नम जा रहा है, कोई आग के शोलों से जहन्नम की तरफ जा रहा है। फरमाया दुख की बात तो ये होगी कि कोई अगर मस्जिद से जहन्नम की तरफ चला जाए, कलमा पढ़ने वाला जहन्नम चला जाए, ये काबिल अफसोस होगा। तो इसलिए अल्लाह तबारक व तआला हमें मस्जिद की आदाब नसीब फरमाएं, और मस्जिद में जो फ्यूज़ व बरकात का नुज़ूल होता है, अल्लाह तबारक व तआला पूरे तरीके से वो फ्यूज़ और बरकात से मुस्तफ़ीद होने की हमें तौफीक अता फरमाएं। और जो रहमतों का नुज़ूल होता है, अल्लाह तबारक व तआला उन रहमतों में से हमें भी हिस्सा अता फरमाएं। मैं जिंदगानी कर दी तबा गुनाहों, मैं जिंदगानी मुझ पर मेरे खुदाया, मुझ पर मेरे खुदाया कर तू ही मेहरबान, कर दी तबा गुनाहों। पल पल करो से महशर, कैसे हिसाब दूंगा। पल पल करो से महशर, कैसे हिसाब दूंगा। कहां जिंदगी गुजारी, कैसे जवाब दूंगा। ये सोच कर ही दिल मेरा, ये सोच कर ही दिल मेरा हो जाता पानी पानी, कर दी तबा गुनाहों में मैंने जिंदगानी मुझ पर मेरे खुदाया, मुझ पर मेरे खुदाया कर तू ही मेहरबानी, कर दी तबा गुनाहों। शब रोज मासियत में मैंने तबा किए हैं, शब रोज मासियत में मैंने तबा किए हैं। तारे भी कम हैं जितने मैंने गुनाह किए हैं, तारे भी कम हैं जितने मैंने गुनाह किए हैं। कर दे झुकने को तेरे दर पर, ये जबी तरस रही है। झुकने को तेरे दर पर, ये जबी तरस रही है। आंखों से मेरे बारिश
जवानी मुझ पर मेरे कर दी तबा गुना।